दुनिया में नित नए रिकॉर्ड बनते रहते हैं। ऐसा ही एक अनोखा रिकॉर्ड बनाया है स्वीडन के 23 साल नौजवान ने। उसने इस काम के लिए अपने जिस्म की हड्डियों से काम लिया और आलमी रिकॉर्ड कायम कर दिया। नौजवान ने अपने जिस्म के 46 मुख्तलिफ जोड़ों को मुसलसल चटकाकर रिकॉर्ड बनाया। इससे कबल दिसंबर 2022 में नेपाल से ताल्लुक रखने वाले कमल ने 40 मुख्तलिफ जोड़ों को चटकाया था, लेकिन अब ओले लंदन ने मैदान मार दिया। ओले ने जिन जोड़ों को चटकाया उनमें गर्दन, कमर और टखनों के जोड़ भी शामिल हैं।